अस्सलाम वालेकुम वीवर्स नहायत अफसोसनाक और दिल खराश वाक़या कल रात मरी में टूरिस्ट के साथ पेश आया है। स्नो स्टॉर्म की वजह से और बड़ी तादाद में गाड़ियों के मरी में दाखिले की वजह से ट्रैफिक जाम हो गई, जिससे रात को तमाम गाड़ियां फंस गईं, जिसके नतीजे में 16 से 19 अफराद अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। ये मनाजर देखकर दिली सदमा हुआ जो हम बयान नहीं कर सकते। मौत की वजह ना तो सर्दी थी और ना ही बर्फ़ जिसके नीचे ये गाड़ियां दब गई थीं, बल्कि एक छोटी सी गलती थी। जैसा कि आप जानते हैं कि ऊंचाई वाली जगह पर वैसे ही ऑक्सीजन की कमी होती है। इन बेचारों ने सर्दी से बचाव के लिए गाड़ी के हीटर ऑन कर लिए और गाड़ी के शीशे भी चढ़ा दिए, जिससे ऑक्सीजन लेवल कम हुआ और दम घुटने से इनकी मौत वाक़या हो गई। आप सब दोस्तों से इल्तमास है कि ऐसे तूफ़ानी मौसम में मरी का रुख मत कीजिए। और छोटी छोटी टिप्स, जिनमें से एक टिप ये है कि अगर आपने हीटर यूज़ करना है तो गाड़ी के शीशे फुल ऊपर मत करें, गाड़ी के शीशे कुछ थोड़े से नीचे रखें ताकि हवा अंदर आती रहे और यूँ ऑक्सीजन की कमी ना हो और दम घुटने की वजह से कोई इस तरह की नागहानी आफत ना आए। खुदारा इस मौसम में गलियात, मरी और किसी भी बर्फ़ानी इलाके का रुख ना करें। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।